हेलो मधु जी, कहाँ हैं आप? मधु जी, आपके बाबूजी याद कर रहे हैं आपको। मधु जी प्लीज फोन उठा लीजिए ना, क्या पता किसी को कोई जरूरी बात करनी होगी आपसे। हेलो मधु जी, कहाँ हैं आप? आपके चाहने वाले बार बार फोन कर रहे हैं मधु जी आपको। मधु जी, योर फोन इज रिंगिंग वेरी लेट, प्लीज पिक अप द कॉल। कोई आपसे जरूरी बात करना चाहता है मधु जी, प्लीज फोन उठा लीजिए ना।